ये पाइप में होल हो गया है, मशीन से पाइप कट गया है। इसको हम रिपेयर करेंगे। इसके लिए हमको एक पाइप का टुकड़ा लेना पड़ेगा, कम से कम 2 इंच तक का, और उसको हम आधा इंच तक कटिंग कर देंगे। 3/4 भाग में कटिंग कर देंगे इसको। उसके बाद हम इसको भी पैच करेंगे और आपको दिखाएंगे कि पानी का लीकेज बंद हो जाएगा। ये देखिए आप इसकी विधि। देखो अभी हम इसको सॉल्यूशन लगाने जा रहे हैं। पहले पाइप में सॉल्यूशन लगाएंगे। ये देखिए किस तरह से पाइप में सॉल्यूशन लग रहा है। CPVC पाइप है, इसलिए हम इसको CPVC पाइप का सॉल्यूशन यूज़ कर रहे हैं। और अब हम इसको पाइप में भी थोड़ा सॉल्यूशन लगा देंगे। पाइप में भी सॉल्यूशन थोड़ा लगा लेंगे क्योंकि उसकी पकड़ और मजबूत हो जाए। उसके बाद हम पाइप में और थोड़ा सॉल्यूशन लगा देंगे। उसके बाद इसको हम पुश कर देंगे। जो जगह कटी हुई थी उसमें हम पुश कर देंगे। ये देखिए ये अब फिक्स हो गया। उसमें पुश करके हमने फिक्स कर दिया उसको, और ये अच्छी तरह से फिक्स हो गया है। अब इसको हम तकरीबन 5 से 10 मिनट तक रहने देंगे। उसके बाद हम पानी चालू करके चेक करेंगे कि लीकेज हो रहा है या नहीं हो रहा है।